हेलो हेलो हेलो, मैं टेस्टिंग 1 2 3 1 2 3। तो आवाज़ पूरी आ रही है, क्लियर आ रही है? करें वीडियो स्टार्ट। चलो ठीक है, तो सबसे पहले तो भाई मैं अपना इंट्रो दे देता हूँ। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज मी योर ब्रदर दानिश। होप करता हूँ सारे भाई बढ़िया होगे। मैं बहुत बढ़िया हूँ। वीडियो कर दो लाइक, चैनल कर दो सब्सक्राइब। ब्लैक पैंथर जो है एकदम हो चुकी है नीट एंड क्लीन। आगरा राइड पे बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी, फुल ऑन मैसी। बट मुद्दे की बात करें, जिस टॉपिक में वीडियो बना रहा हूँ, कि भैया आप लोगों को जानने की बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी हो रही है कि आखिर हीरो जो है अपनी कौन सी किट जो है हीरो एक्सट्रीम 125R में डलवा रहा है, मतलब डालने के लिए बोल रहा है। फ़ोन्स आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, क्या हमें डलवानी चाहिए या नहीं डलवानी चाहिए, कितने काम की है, कितने काम की नहीं है। तो आप बताओ, बहुत सारे कमेंट्स आए थे, तो इस वजह से मैंने कहा चलो एक डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए बना देता हूँ मैं। तो मुद्दे की बात ये है, छोटी सी रहेंगी वीडियो, ज़्यादा लंबी नहीं रहेंगे दोस्तों। इससे पहले तो आप ये चेक करो कि आपकी बाइक का जो ऑयल लेवल है, जहाँ से दिखता है ना, ये कुछ इस साइड से हो आपको ना। अभी तो मेरे बाइक में कवर लगा हुआ है, तो यहाँ पे क्या होता है, एक कांच लगा हुआ है, ठीक है, जहाँ से ट्रांसपेरेंसी है ऑयल की, ठीक है। तो आप वहाँ पे चेक करो कि आपकी बाइक का इंजन ऑयल का लेवल कम हो रहा है या नहीं हो रहा है। पहले तो वो चेक करो। दूसरी चीज़ आप ये चेक करो कि जो बाइक का हेड है, यानी कि इंजन का जो हेड होता है, बेसिकली यहाँ पे देखो, ये एयर फेंस है, आपको लाइनें दिखाई दे रही हैं। यहाँ कहीं से आपको ऑयल निकलता दिखाई दे रहा है आपकी बाइक का या नहीं, एक तो वो चेक करो। कहीं बाइक पार्क करते हो तो इंजन से ऑयल टपकता है बूंद बूंद या नहीं, ये आप चेक करो। तो ये इसलिए बोल रहा हूँ कि जब अगर आपकी बाइक में ज़रूरत नहीं है, तो क्यों आप अपनी बाइक का हेड खुलवाओगे? पहली चीज़, क्योंकि हम सबका ना माइंड सेट ही होता है, बीइंग अ इंडियन, हम सबके दिमाग में ये चल रहा होता है, यार बाइक सेकंड हैंड खरीदनी है, इंजन खुला हुआ है या नहीं खुला हुआ। कितने लोग ये बात सोचते हैं या लेने से पहले बाइक, या कितने लोगों के मन में ये बात चलती है, या ये डाउट होता है, या कॉन्फिडेंट के बोलते हो कि नहीं भाई इंजन खुला हुआ है, तो वो वाली बात खत्म, है ना। तो मुद्दे की बात ये है, क्यों करवाना वो काम जब बाइक सही है। सबसे मेन बात ये है दोस्तों, अगर ऑयल लीक नहीं हो रहा है, ऑयल नीचे से ड्रेन नहीं हो रहा है, या ऑयल लेवल कम नहीं हो रहा है, तो जब तीनों ही प्रॉब्लम आपको नहीं दिख रही है, तो आप क्यों करवाओगे काम, ठीक है। पहली चीज़, अब किन लोगों को ये काम कराना चाहिए, जैसे कि आपका ऑयल लीक हो रहा है तो कराओ आप। आपकी बाइक से आवाज़ आ रही है घन घन की, तो आप करा सकते हो ये वाला काम। अगर आपकी ऑयल का लेवल जो है बहुत ज़्यादा कम हो रहा है, तो आप करा सकते हो काम। वो काम क्या है? वही किट वाला जो हीरो प्रोवाइड कर रहा है। अच्छा, हीरो कुछ लोगों को प्रोवाइड कर रहा है, सबको नहीं कर रहा। पहले मैं आपको बता दूं, क्योंकि मेरे को जितना पता चला कि जून के महीने में 10 तारीख के आसपास तक जिन्होंने बाइक खरीदी है, या 10 तारीख से पहले जिनके पास बाइक आ चुकी थी, जैसे मैंने जून से पहले बाइक खरीद ली थी, पिंटू ने खरीद ली थी, और पुन्ना भाई ने भी खरीद ली थी बाइक। तो मुद्दा ये है कि हम लोगों की बाइक जो है वो फर्स्ट लॉट की है, ठीक है। फर्स्ट लॉट की बाइक में प्रॉब्लम क्यों आती है, उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। तो जो फर्स्ट लॉट की बाइक है ना दोस्तों, सिर्फ उन लोगों की ही बाइक में किट डाली जा रही है। अदरवाइज अगर आपकी बाइक है 20 जून की, ठीक है, अगर आपकी बाइक 20 जून की है, या उसके बाद की है, या फिर पूरे जुलाई के मंथ में है, तो आपको डलवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही वो आप लोगों को किट डाल के देंगे आपकी बाइक में, ठीक है। क्यों? क्योंकि हीरो ने, जब ऐसा होता है, जब बाइक का फर्स्ट लॉट आता है ना, कोई भी नई बाइक लॉन्च होती है, तो उसका जो फर्स्ट लॉट आता है, चाहे वो 200 बाइक का हो, चाहे वो 2000 बाइक का हो, फिर वो सेल होता है। उसके बाद जो है कस्टमर फीडबैक आना शुरू होते हैं फर्स्ट सर्विस पे, कि इसमें ये कमी, इसमें वो कमी, इसमें ये अच्छा, इसमें ये बुरा। उसके हिसाब से जो कंपनी होती है, जहाँ पे प्रोडक्शन हो रही होती है, जहाँ मैन्युफैक्चरिंग हो रही होती है चीज़ें, तो वहाँ पर जो है सुधार करा जाता है। क्योंकि आप लोगों का जो कस्टमर फीडबैक देगा, वो कोई भी रिव्यूवर जस्ट लाइक मी, वो हम नहीं दे सकते, बिकॉज़ मैं इस बाइक का ओनर हूँ, और काफ़ी प्राउडली ओनर हूँ मैं इस बाइक का। तो ये लगा लो, मैं इसके अच्छे बुरे चीज़ें सब मैं जानता हूँ, समझता हूँ, इस वजह से। तो मेरे से बेटर मेरी बाइक के बारे में कोई नहीं बता सकता, चाहे वो कितना बड़ा इंजीनियर क्यों ना हो, क्योंकि मैं चला रहा हूँ, ठीक है ना, वाली बात है। तो मुद्दे की बात ये है कि अगर आपकी बाइक में दिक्कत है तो आप कराओ, वरना मत कराओ, ठीक है जी। तो क्या होता है, फर्स्ट लॉट में क्या होता है, जो कमियाँ आती हैं वो हीरो ने सुधारी, जाना कि हाँ भाई ऑयल जो है लेवल वो कम हो रहा है, थोड़ी सी गाड़ी हीट भी हो रही है, थोड़ी सी आवाज़ भी बढ़ रही है, और जो है हमारी जो इंजन की गैसकेट होती है, यानी कि पैकिंग वगैरह जो होती है, वहाँ से भी ऑयल बाहर निकल रहा है, कहीं ना कहीं लीकेज हो रही है, जिसकी वजह से ऑयल जो है हमारा कम हो रहा है बाइकों के अंदर, ठीक है ना। तो वो चीज़ें हैं। तो इस वजह से हीरो ने क्या करा, जून के मंथ में 20 तारीख के बाद से जितनी भी बाइक्स आई हैं, सबके अंदर जो किटें पहले प्रोवाइड करा रहा है अभी, वो किटें पहले से ही उन्होंने रिप्लेस कर दी, और फिर बाइक जो है कस्टमर को सेल करी। ऐसा सीन चल रहा है, ठीक है। आज के टाइम क्या चल रहा है, जुलाई का मेरे ख्याल से 26 27 28 तारीख होगी आई गेस। कितनी है मेरे ख्याल से यार, रुको चेक कर लेते हैं, 2 मिनट रुको गाइस। आज 29 तारीख है जुलाई की। अगर आप मान लो आपने 25 जुलाई को भी बाइक खरीदी है ना, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपने आज भी बाइक खरीदी होगी तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो टेंशन फ्री रहो, इतना बड़ा कोई नुकसान नहीं है, तो टेंशन मत लो, कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं आ गई आपकी बाइक अगर फर्स्ट लॉट की है तो। क्योंकि मेरी बाइक भी फर्स्ट लॉट की है, कोई दिक्कत नहीं थी। मेरी बाइक में तो ना ऑयल लीक हो रहा था, ना कोई दिक्कत आ रही थी, ठीक है ना। तो अब मुद्दा ये है कि अगर आपकी बाइक का बैठ जाता हूँ भाई, बैठ जाता हूँ भाई।
तो अब मुद्दे की बात ये आती है कि भाई कैसे पहचानोगे कि आपको जो है वो किट डलवानी है या नहीं डलवानी। देखो सबसे मेन बात ये है कि अगर आपकी बाइक में आवाज़ जो है ज़्यादा नहीं आ रही है इंजन की, जैसे होता है घन घन की आवाज़ आना, घन चट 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 जैसे वो होता है ना, अगर वैसी आवाज़ें नहीं आ रही हैं, अनवांटेड जो नॉइज़ होती है अगर वो नहीं आ रही है, तो भाई आप बिल्कुल ना कराएं वो काम। अगर आपको लग रहा है कि आपका ऑयल का लेवल जो है वो कम होता जा रहा है, ऑयल लीक नहीं हो रहा है लेकिन कम हो रहा है, मतलब 200-300 किलोमीटर चलाई आप 50 ग्राम ऑयल कम हो गया, 100 ग्राम कम हो गया, तो अगर ऐसे कम हो रहा है तो भाई ज़रूर से आप वो किट डलवाएँ, ठीक है? अगर नहीं हो रहा है कम तो ना करवाएँ। अच्छा, अब बात आती है कि इंजन खुलवाएँ, तो भैया खुलवाएँगे तो फिर वाली बात रहेगी नहीं रहेगी? बिल्कुल वही बात रहेगी। ये सब हम लोगों का ना, ये हम लोगों के मन में ना बचपन से एक मिथ बैठा दिया गया है लोगों के थ्रू कि इंजन खुल गया तो वो वाली बात नहीं आती, कि भाई ऐसा-वैसा, मतलब अबे सिंपल सी बात है भाई, सामान जो नया डल रहा है वो ओरिजिनल होना चाहिए, मेन बात ये है। क्योंकि इंजन तो 10 बार खुल जाते हैं, अगर बाइक आप रखो सही से चलाओ तो 2 बार 3 बार इंजन बनवा लेता है बंदा, अच्छे टाइम से यूज़ करता हुआ आ रहा हो तो, ठीक है ना? तो मुद्दा ये है कि पार्ट्स कौन से डाल रहे हो, कितने रिलायबल डाल रहे हो, वो मैटर करता है। तो हीरो जो हमारे बाइक की जो रिंग विंग चेंज कर रहा है ना दोस्तों, तो ये लगा लो वो बहुत अच्छे लेवल की डाल रहा है, और जो इसमें डल के आई थी उससे बेटर डाल रहा है। अब आती है बात कि मैंने उस दिन सर्विस कराई थी तो मैंने चेंज कराई या नहीं कराई, तो मैं आपको सही बता रहा हूँ भाई, मैंने चेंज नहीं कराई, क्योंकि मेरी बाइक से ना तो कोई ऑयल लीक हो रहा है, ना ही मेरे बाइक का इंजन ऑयल लेवल कम हो रहा है, और ना ही मेरी बाइक की कोई खास ऐसी आवाज़ थी तेज जो मेरे को चेंज कराना होता, ठीक है ना? इसीलिए मैंने नई वाली किट इंस्टॉल नहीं कराई, क्योंकि मेरी बाइक में कोई प्रॉब्लम नहीं थी। अब आपके मन में चल रहा होगा दानिश भाई, हमने आपकी वीडियो देखी थी, पूरा हेड खोल रखा था भाई ने, वो क्यों खोल रखा था? तो सिंपल सी बात ये है कि इसकी टाइमिंग चेन एडजस्ट होनी थी। टैपेड वॉल्व क्लियरेंस जो होता है वो थोड़ा-सा बढ़ गया था, बिकॉज़ तुम्हें पता है मैं कैसी बाइक चलाता हूँ, थोड़ी अग्रेसिव चलाता हूँ। तो इस वजह से थोड़ा-सा ना वॉल्व क्लियरेंस बढ़ गया, जिसकी वजह से क्या होता है 25-30 किलोमीटर चलने के बाद ना गाड़ी की थोड़ी-सी आवाज़ बढ़ रही थी। और वो ऐसा मतलब कि ऐसा नहीं था कि हर जगह हर किसी को आइडेंटिफ़ाई हो रही है आवाज़ की बहुत ज़्यादा बढ़ के आ रही है। वो सिर्फ़ ये था कि मुझे नॉलेज है, छोटा मुँह बड़ी बात बोल रहा हूँ, मुझे नॉलेज है थोड़ी बहुत, इस वजह से मैंने वो चीज़ फ़ील करी और मैंने कहा चलो सर्विस पे जाऊँगा तो करा लूँगा। तो वही मैंने भाई को बोला था, नंदू भाई को, कि भाई आप ना इसकी टेस्ट राइड लो, और टेस्ट राइड लेने के बाद ना आप चेक करो कि इसके अंदर किट डलने की ज़रूरत है या नहीं, या फिर ऐसे ही काम हो जाएगा। तो उन्होंने बोला कि ठीक है। उन्होंने चेक करी, बाइक को चलाया, उन्होंने बोला कि भाई पावर परफॉर्मेंस बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, बट हाँ, ये है कि थोड़ी-सी आवाज़ जो है वो टाइमिंग चेन और वॉल क्लियरेंस की है जो आप बता रहे हो, तो हम इसको सेट कर देंगे। तो फिर मैंने बोला ठीक है जी। फिर उसके बाद जब उन्होंने टेक्नीशियन के पास बाइक छोड़ी, यानी कि हमारी बाइक जब रैंप पे गई, तो वो जो टेक्नीशियन था उन्होंने बोला कि दानिश भाई आपको जाना है राइड पे, मुझे पता है कि आप जो है कैसी बाइक चलाते हो, क्योंकि मैं आपकी वीडियो देखता हूँ। मैंने बोला ठीक है भाई। तो भाई ने क्या करा, अच्छे से ना टाइमिंग चेन एडजस्ट करी, टैपिड वॉल क्लियरेंस करे सही। उसके बाद जो है उन्होंने जब खोला था ना, तो ये लगा लो उन्होंने क्या गैसकेट भी बदल देता हूँ, क्योंकि ना क्या है कि बाद में ऑयल लीक होगा तो मज़ा नहीं आएगा। तो इसलिए उन्होंने पूरा उतारा, अच्छे से सैटिस्फैक्शन करने के लिए सब कुछ चेक करा। यहाँ तक कि उन्होंने मुझे पिस्टन भी दिखाया कि भाई देखो कंडीशन एकदम ओके है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका मैंने बोला भैया एक काम करो, मेरे को ना वो दिखाओ प्लग खोल के कि भाई प्लग की कंडीशन कैसी है, माइलेज मिल रही है नहीं मिल रही, क्योंकि हमने इससे 70 की माइलेज निकाली थी। तो जब उसने प्लग खोल के देखा ना, तो वो खुद हैरान था, वो कह रहा दानिश भाई इतना साफ प्लग इस बाइक का, तो मतलब मुझे लग रहा था कि आपकी बाइक आपके हाथ में चली हुई बाइक का इतना साफ प्लग निकलने वाला है, क्योंकि बाइक ने ना वाकई में एकदम क्रिस्टल क्लियर, जिसे बोलते हैं सुरमा लगा हुआ एकदम, ग्रे ग्रे सिल्वर सिल्वर सिल्वर, हाँ सिल्वर टाइप का जो है ना वाइटनेस जो थी उसके अंदर प्लग में, वो दिखाई दे रही थी। तो भाई खुद इंप्रेस हो गया था, कह रहा भाई बहुत सही एवरेज दे रही है आपकी माशाल्लाह से गाड़ी, तो आप जो है कुछ मत छिड़वाओ। मैंने बोला हाँ भाई बिल्कुल नहीं छेड़ना गाड़ी को, बस एज इट इज पैक कर दो बढ़िया तरीके से। तो उस भाई ने काम बहुत अच्छा किया भाई, हेड्स ऑफ है, इतनी गर्मी में बंदा इतना काम कर रहे थे बड़े तरीके से। और सबसे मेन बात पता है क्या है, नोएडा सिंगला हीरो के जो शोरूम के अंदर स्टाफ काम कर रहा है, चाहे वो सर्विस सेंटर में स्टाफ काम कर रहा है, सारे नीट एंड क्लीन थे, किसी ने भी अपनी रैम गंदी नहीं कर रखी थी, सब बढ़िया तरीके से काम कर रहे थे, नीट एंड क्लीन काम कर रहे थे, तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे। इसी वजह से मैं उनकी तारीफ भी कर रहा हूँ, जो बात है। तो अब जो है मेन पॉइंट है ये, कि अगर आपकी बाइक का ऑयल लेवल कम हो रहा है तो आप डलवा सकते हो वो किट। अगर आपकी बाइक से इंजन ऑयल लीक हो रहा है तो आप गैस किट डलवा के काम खत्म करा सकते हो। अगर आपकी बाइक परफॉर्मेंस भी नहीं दे रही, लीकेज भी हो रहा है ऑयल, और ऑयल जो है ना लेवल कम भी होता जा रहा है, और आवाज़ भी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आप जाओ कंपनी में और वहाँ जाके बात करके चेक करवा लो। चेक करवाने के बाद फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो किट डाल दी जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई आपको उसका एक्स्ट्रा पे नहीं करना है दोस्तों, ठीक है ना? तो ये चीज़ थी, मैंने आपको बता दी है। बाकी जिनकी बाइक जून से पहले की है, जून की 10 तारीख से पहले की है, उन्हीं बाइक में वो डल रही है। जो जून की 20 तारीख के बाद की बाइक है, उन बाइकों में नहीं डल रही है। अगर आप सोचोगे आपकी जुलाई की बाइक है, आप जाके डलवा लो, तो वो नहीं डालेंगे दोस्तों, ऐसा मुझे बताया गया है। बाकी फिर भी मैं आपसे बोलूँगा कि एक बार ज़रूर से जाकर ना बात कर लेना, जैसा भी हो, जो भी हो, आपकी सहायता पूरी करी जाएगी। बाकी शॉकर लीक की जो प्रॉब्लम आ रही थी, देखो सीधी-सी बात आपको बता दूँ, ये बाइक ऑफ रोडिंग के लिए नहीं बनी है दोस्तों। अगर आप इसको लेकर ऑफ रोडिंग में लेके जाओगे, तो वो आपकी वो है, आपका रिस्क है, आपकी मेंटालिटी है कि आप उसको ऑफ रोडिंग में भगा रहे हो, ठीक है? अब एज़ अ राइडर भाई देखो सीधी-सी बात है भाई, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता,
ठीक है, कि भाई ये बाइक ऑफ रोडिंग वाली है या नहीं है, क्योंकि मैं तो लद्दाख गया था इसको लेके और मैंने तभी से इसको चलाया, जो बात है, और मैं चलाऊंगा आगे भी। ठीक है, लीकेज हो रही है, चलो ठीक है जी, अंडर वारंटी था, इन्होंने चेंज कर दिया। जब तक चेंज करेंगे तो हम भी चेंज करवाते रहेंगे, जब चेंज नहीं कराएंगे ये लोग, मतलब जब तक ये लोग चेंज कर रहे हैं तब तक हम भी चेंज करवाते रहेंगे। बाकी ऑफ रोडिंग तो भाई मैं इससे बहुत ज़्यादा हार्डकोर तो नहीं करूंगा इस बार, क्योंकि मुझे पता चल चुका है लीक हो जाएगा, तो इसलिए मैं थोड़ी कम करूंगा। बाकी आप लोगों को बस यही सजेस्ट करूंगा कि भाई इस बाइक से ऑफ रोडिंग ना करो तो अच्छी बात है। पूरी बाइक प्लास्टिक की, आपको पता है, गाड़ी गिर भी जाएगी तो नुकसान हो जाएगा आपका। तो इस वजह से ऑफ रोडिंग मत करना। ऑयल जो है लीक हो जाता है शॉकर का, वो ऑफ रोडिंग की वजह से हो जाता है, क्योंकि ऑफ रोडिंग वाली बाइक नहीं है। बाकी शॉकर बहुत अच्छा है, जो बात है। अभी मैं ऐसे रिसेंटली आगरा गया था, सेम डे अप डाउन करा, पिलियन बिठा के ले गया था। ये लगा लो कोई मतलब ऐसा नहीं होता कि बॉडी पेन हो रहा हो, वैसा कुछ हो रहा हो, वैसा कुछ भी नहीं था। सोचो, मतलब गए, शूट करा, वापसी आए, सोचो हमें रेस्ट करने का टाइम भी नहीं मिला। तो सोचो कितनी बढ़िया बाइक है कि हमारे को कंफर्टेबली दिल्ली लेके आ गई। परफॉर्मेंस भी बढ़िया थी, मतलब दो बंदे बैठ के 90+ चल रहे थे और नॉन स्टॉप चल रहे थे। मतलब बहुत जल्दी, मतलब 3:40 के आसपास में वहां से निकला था और 6:28 में मैं बल्लमगढ़ क्रॉस कर दिया था मैंने, सोचो। तो कुल मिला के ये है कि 7 बजे से पहले मैं घर पे आ गया। तो मतलब दो बंदे बैठ के अगर इतनी तेज चल रहे हैं इस बाइक पे, 125 सीसी गाड़ी है यार, इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है, तो भाई क्या ही कहने, ठीक है ना। और बाकी जो जिन भाइयों की गाड़ी में प्रॉब्लम चल रही है या आ गई है पहले से, तो वो बिल्कुल निराश ना हो। देखो फर्स्ट लॉट की बाइक है, थोड़ी मोटी चीज़ें हर हर ब्रांड से होती है दिक्कत, चाहे वो रॉयल एनफील्ड हो, चाहे यामा हो, चाहे होंडा हो, चाहे वो आपकी बजाज हो। फर्स्ट लॉट जो आता है उसमें थोड़ी बहुत कमी होती है, और वो कमी की सुधार कब आती है, जब हम लोग जो हैं आवाज़ उठाते हैं और बताते हैं सर्विस सेंटर जाके कि भाई इसमें ये कमी है। तब सर्विस सेंटर वाले आगे बोलते हैं जहाँ पे ये मैन्युफैक्चर होती है, वहाँ पर जाकर जो है इसकी जो प्रॉब्लम होती है वो ठीक होती है, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी, इसके वजह से आपको थोड़ी सी हेल्प मिल गई होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी फायदेमंद रही हो या थोड़ा सा सेटिस्फेक्शन आपको मिल गया हो, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। बाकी मेरा गला सूख गया है, मैं जा रहा हूँ घर, क्योंकि बाइक धुलवाई और उसके बाद धूप से फिर यहाँ पे आया, अभी भी धूप में खड़े होकर आपकी वीडियो बना रहा हूँ। एक लाइक तो बनता है मेरी मेहनत के लिए भी, ठीक है ना। तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, कुछ क्वारी हो आपकी इस बाइक से रिलेटेड तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आपको ज़रूर से रिप्लाई करने वाला हूँ। एंड अगर बात करें, अगर आपको कोई बाइक नई परचेज करनी है या रिव्यू देखना है या फिर ईएमआई के लिए आपको चाहिए, तो मेरा दिल्ली डीसी व्लॉग चैनल है, जिसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको सब्सक्राइब कर लेना। वहाँ पे मैं जो है नई नई बाइक से रिव्यू डालता रहता हूँ, वॉक अराउंड रिव्यूज़ जिसे बोलते हैं, राइडिंग रिव्यू जिसे बोलते हैं, ईएमआई की डिटेल्स वाली रिव्यू जो होती है, वो सब मैं डालता रहता हूँ। तो वहाँ पे आके जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय, लव यू ऑल, राइड हार्ड राइड सेफ, बड़ों की इज्जत करो, खुश रहो, बाय बाय। यार थक गया कसम से भाई, बाय बाय।